पापा क्या हुआ? आप कुछ परेशान से लग रहे हो। सब ठीक है? बेटा मुझे मुझे कुछ पैसे चाहिए थे। कितने? 50,000 चाहिए। 50,000? वो मेरे ना एक दोस्त को बहुत जरूरत है, वो हमें अगले महीने वापस भी कर देगा। ठीक है पापा, मैं अभी लाता हूँ। पैसे लेके आया बुढ़े? प्लीज डिलीट कर देना सब। 10 दिन बाद 1 लाख और चाहिए मुझे। ये बहुत नाइंसाफी कर रही हो तुम। बुढ़े मुझे ना ज्यादा ज्ञान मत दे। चल चलता बन यहाँ से। बेटे से और पैसे भी नहीं ले सकता। वो शक करेगा, शायद यकीन भी ना करे कि मैंने कुछ नहीं किया।